إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة التحريم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات وتجري من تحتها الأنهار برادران الإسلام خواتین ملت اللہ تعالیٰ کا بے پایا شکر احسان ہے اس رب کریم نے ہمیں اور آپ کو زندگی کا اور ایک رمضان المبارک نصیب فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے سب سے پہلے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آپ کو صحت و تندرستی کے ساتھ رمضان المبارک کا کما حق ہو حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ سب کے لیے رمضان مبارک ہو۔ رمضان المبارک کے پہلے ہی تاریخ میں جمعہ کی بابرکت گھڑی میں ہم لوگ موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں صد شکریہ کے بعد یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو ہماری مغفرت فرما، کیونکہ رمضان المبارک جس کو مل گیا اور اپنے گناہوں کی بخشش نہیں کروا سکا، سب سے بڑا بدنصیب ہے وہ انسان۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی ہم اور آپ نے بارہا یہ سنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے روز ممبر رسول پہ چڑھتے ہوئے تینوں سیڑھی پر آپ نے آمین کہا، اس میں سے ایک سیڑھی پہ قدم رکھتے ہوئے فرشتے آئے اور فرشتہ نے کہا جس کو رمضان کا مہینہ ملا اور اپنے گناہوں کی مغفرت نہیں کروا سکا، سب سے بڑا بدنصیب ہے وہ انسان۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا آمین۔ حاضرین، غور کرنے کا مقام ہے، سوچنے کا مقام ہے، اور بہت ہی شد و مد کے ساتھ، سنجیدگی کے ساتھ ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے۔
कि बद्दुआ फरिश्ते की है। मुबारक घड़ी, जुमा की मुबारक घड़ी में और उस बद्दुआ पर आमीन कहने वाले इंसानों में अफजल, अंबिया में अफजल, खैरुल बशर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। तो हमें बहुत ही संजीदगी के साथ ये सोचना है कि कहीं हमारा शुमार उनमें से ना हो। रमजान हमने पाया और गुनाहों की मगफिरत नहीं करवा सका तो बहुत बड़े बदनसीब हैं। इसलिए आइए हम मालूम करते हैं रमजान मुबारक के पहले जुमा में कि तौबा इस्तगफार की अहमियत क्या है, तौबा इस्तगफार के फवाइद क्या है, तौबा इस्तगफार हासिल करने के असबाब क्या क्या हैं, वो कौन से असबाब जिनके जरिए से अल्लाह की मगफिरत हासिल हो सकती है और हमारी मगफिरत हो सकती है। क्योंकि रमजान में अगर हमने मगफिरत करवा ली तो हम कामयाब है। तो सबसे पहले हमें मगफिरत के ताल्लुक से मालूम होना चाहिए, तौबा इस्तगफार के ताल्लुक से मालूम होना चाहिए। इसीलिए आप देखेंगे रमजान के जो खास खास आमाल हैं उन सब के आखिर में अल्लाह के रसूल ने फरमाया हुसूल मगफिरत है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी मुस्लिम की हदीस है, मन साम रमजान ईमानन वहतिसाबा गफिर लहु मा तकद्दम मिन ज़म्बी, जिसको जो रमजान के महीने के रोजे रखा उसके पिछले सारे गुना अल्लाह माफ कर देता है ईमान के साथ सवाब की उम्मीद से। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर शिर्क बिदात और खुराफात को छोड़कर नबी के तरीके पर जो रोजे रखे हैं उसके पिछले सारे गुना अल्लाह ताला माफ फरमा देता है। रमजान के रोजे का मकसद है हुसूल मगफिरत। फिर कयाम, रमजान में हम तरावी का कयाम करते हैं, उसके ताल्लुक से भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, जो रमजान के कयाम किए ईमान और इहतिसाब के साथ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर कयाम किए हैं, रमजान के तरावी अंजाम दिए हैं, उसके पिछले सारे गुनाहों को माफ कर दिए जाते हैं। हज़रीन, इसी तरह से सबसे बेहतरीन रात लैलतुल कदर है। लैलतुल कदर का कयाम सबसे बेहतरीन कयाम है, हजार महीनों से अफजल है, हजार महीनों से अफजल है, बराबर नहीं है, हजार महीनों से अफजल और खैर है। कितना खैर अल्लाह बेहतर जानता है। लैलतुल कदर खैरुम मिन अल्फ शहर, हजार महीनों से अफजल है। ये लैलतुल कदर में जो कयाम किया उसका मकसद भी अल्लाह के रसूल ने फरमाया हुसूल मगफिरत है। मन قام ليلة القدر ایمانا واحتسابا, जो लैलतुल कदर का कयाम किया ईमान और एहतसाब के साथ غفر له ما تقدم من ذنب, उसके सारे गुनाहों को माफ कर दिया जाता है। हाज़रीन, इसी तरह से लैलतुल कदर शबे कदर मिल जाए, अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने नबी से दरियाफ्त किया हम क्या पढ़ें, उस रात में हम क्या दुआ करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां पर भी मगफिरत मगफिरत के ताल्लुक से फरमाया है, फरमाया ये दुआ पढ़ो अल्लाहुम्मा इन्नका अफुव्वुन तुहिब्बुल अफ्वा फाफ़ अन्नी, ऐ अल्लाह ताला तू माफ करने वाला है, माफी को पसंद करता है, ऐ अल्लाह तू मुझे माफ कर माफ कर माफ कर। तो देखिए रमजान के तमाम अमाल का मकसद है माफी तलाफी माफी तलाफी, मगफिरत हासिल हो जाए हम खुश नसीब हैं। हाजरीन, ये जो मगफिरत है तौबा इस्तगफार है, अहले इल्म ने इसकी अहमियत बयान करते हुए फरमाया कि इमाम कुर्तुबी लिखते हैं कि अत्तौबतु वाजिबतुन अला कुल्ली मुस्लिम, हर मुसलमान पर तौबा इस्तगफार वाजिब है फर्ज है। क्यों वाजिब है क्यों फर्ज है, क्योंकि ईमान वालों का यह तकाजा है, ईमान का यह डिमांड है। अभी मैंने खुतबाए मसनूआ के बाद आपके सामने सूरतुत तहरीम की आयत नंबर 8 पढ़ी, अल्लाह ताला ने इसमें क्या फरमाया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, आए ईमान वालों, ईमान का हवाला देकर अहले ईमान से अल्लाह ताला ने फरमाया तूबू इलल्लाह तौबतन नसूहा, आए ईमान वालों बारगाह इलाही में तौबा नसूह करो, खालिस तौबा करो, खालिस तौबा करोगे अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाहों को माफ फरमा देगा। असा रब्बुकुम अय्युकफ्फिरा अनकुम सय्यिआतिकुम,
अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाहों को माफ फरमा देगा, वयुदखिलकुम जन्नत, और तुम्हें जन्नतों में दाखिल फरमाएगा। हुसूल जन्नत का जरिया है ये, अल्लाह की मगफिरत हासिल करने का जरिया है कि तौबा करो, तौबा करो, तौबा करो। हम और आप सोचते हैं कि तौबा ये गुनहगार करते हैं, है ना, गुनहगार तौबा करते हैं, मैं गुनाह थोड़े किया कि तौबा करो। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके अगले पिछले सारे गुनाह माफ हैं, और वो फरमाते लोगो या अय्युहन नास तूबू इला रब्बिकुम, ऐ लोगो बारगाहे इलाही में तौबा इस्तगफार करो, इन्नी लातूब इलल्लाहि वस्तगफिरु, मैं अल्लाह के बारगाह में दिन में 100 मर्तबा से ज्यादा, अक्थर मिन 100 मर्रा और अक्थर मिन 70 मर्रा, 70 मर्तबा से ज्यादा, 100 मर्तबा से ज्यादा, यानी कसरत के लिए इस्तेमाल होता है, वो नबी जिनके अगले पिछले सारे गुनाह माफ है। दिनों रात में आप 100 मर्तबा से ज्यादा, 70 बार से ज्यादा, अहले इल्म ने लिखा है ये तेदाद सिर्फ तेदाद नहीं है बल्कि कसरत तेदाद के लिए है, कसरत से तौब इस्तगफार किया करते थे। हम और आप दिनों रात में एक बार भी नहीं करते हैं। अल्लाह अकबर, तौब इस्तगफार ये वाजिब है और इसके बड़े फवाइद हैं, क्योंकि इंसान अल इंसान मुरक्कब मिन अल खता व निसियान, इंसान मुरक्कब है गलती और निसियान से, इंसान भूलता है, खता होती है, गलती होती है, तो इंसान से जब गलती हो जाए वो बारगाह इलाही में लौट के आए, बारगाह इलाही में लौट के आए, और अल्लाह ताला ऐसे बंदों से खुश होता है कि बंदा जब गुनाह करता है, गुनाह करने के बाद वो बारगाह इलाही में तौब इस्तगफार करता है, अल्लाह तबरक ताला इससे खुश होता है, और शैतान नाराज होता है, शैतान नाराज होता है, शैतान अल्लाह ताला से अल्लाह की इज्जत और जलाल की कसम खाकर कहा, अलजाम सही में शिकलबानी ने सही करार दिया रिवायत को, शैतान इन शैतान कॉल, शैतान ने यह कहा वह इज्जती का या रब, आई मेरे परवरदिगार तेरी इज्जत और जलाल की कसम है, तेरी इज्जत और जलाल की कसम है, कहा के देखो ला अब्रह उग्वी इबादत का, मैं तेरे बंदे को उस वक्त तक गुमराह करता रहूंगा, उस वक्त तक उसको भटकाता रहूंगा जब तक उसके जिस्म पे जान है, जब तक जान है उस वक्त तक मैं उसको गुमराह करता रहूंगा। शैतान मौत के वक्त भी आता है और गुमराह करने की कोशिश करता है। अल्लाह ताला ने उस मौके पर फरमाया शैतान तेरा ये काम है तू करता रहेगा, लेकिन याद रख वह भी इज्जती व जलाली, मेरी इज्जत और जलाल की कसम, मेरे बंदे गुनाह करते हुए तेरे जज्बात से मकलूब होकर तेरे ख्यालात और ख्वाब में आकर गुनाह कर लेंगे, मैं उसके लिए 6-6 घंटे की मोहलत दूंगा। अल्लाह अकबर, गुनाह किया 6 घंटे की मोहलत दूंगा, 6 घंटे में एक बार उसने कह दिया अल्लाह मुझे माफ कर, मैं मुझसे ये खता ये गलती ये गुनाह ऐसे ही जज्बात में मकलूब होके शैतान के वसाविस में आके मैंने कर लिया है। अल्लाह कहता है फरिश्ते इसके गुनाह को मत लिखो, माफ कर दो, मैं इसको माफ करता रहूंगा। अल्लाह अकबर, इसीलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया रात के गुनहगारों दिन में अल्लाह के सामने हाथ फैलाओ माफी मांगो, दिन के गुनहगारों अल्लाह के सामने रात में हाथ फैलाओ और तब इस्तगफार किया करो, ये रब्बे गफूर रहीम है। अल्लाह अकबर, अल्लाह तबरक तआला बंदे की तौबा से बहुत खुश होता है, कितना खुश होता है। हम और आपने वह हदीस बारह सुनी है, सही बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह ताला बंदे के तौबे से कितना खुश होता है। अल्लाह के रसूल ने मिसाल देते हुए फरमाया एक आदमी जो रेगिस्तान के सफर के लिए निकला, रेगिस्तान के सफर के लिए निकला, और रेगिस्तान में ऊंट और ऊंट के ऊपर जो सामान है इतना ही काफी है, और ये सामान खत्म हो जाए आपको ना खाने पीने के लिए सामान, ना पीने के लिए पानी, ना दूर दूर तक आबादी, ना कोई हेल्प करने वाला, कुछ नहीं है। रेगिस्तान डिजर्ट में क्या मिले आपको, कुछ नहीं मिले। ऐसा एक आदमी रेगिस्तान के सफर के लिए निकला है और रेगिस्तान के बीचों बीच में पहुंचा, पहुंचने के बाद उसको आंख लग गई, थकान से चूर है, थका हारा इंसान आराम करने के लिए, सुस्ताने के लिए
अपनी सवारी से नीचे उतरा, आराम करने लगा, आंख लग गई, नींद उसको आ गई है और नींद में चला गया। नींद से जागने के बाद वो देखता है उसका ऊंट नहीं है, रेगिस्तान की सवारी नहीं है, ऊंट के ऊपर पीने का पानी था, खाने का सामान था, कुछ नहीं है। पीने का पानी नहीं है, खाने का सामान नहीं है, रेगिस्तान की सवारी नहीं है। मारे मारे फिरता रहा, फिरता रहा, रेगिस्तान में कहां जाएगा, सदा बेसहारा साबित होती है। सहरा में आवाज तो कौन सुनेगा, कोई सुनने वाला नहीं, कोई बचाने वाला नहीं है। और ज्यादा दूर वो चल भी नहीं सकता है। उसने सोच लिया अब तो मुझे मरना है, अब तो मुझे मरना है। और मौत को सामने रखकर मौत के इंतजार में सोचा, यहीं पर बैठ जाता हूं, लेट जाता हूं, मर जाऊंगा, यही मेरी कब्र बन जाएगी, ये रेगिस्तान के रेत मेरे ऊपर आकर गिरेंगे, यहीं पर मैं खत्म, मैं फना हो जाऊंगा। मरने वाला फिर सो गया। अल्लाह ने उसको नींद दे दी। नींद से जागता है, नींद से गहरी नींद से उठ के देखता है कि सवारी मौजूद, ऊंट मौजूद है, सामान मौजूद है, पीने का पानी मौजूद है। ढूंढ ढूंढ के उसके होठ, उसके जान प्यास की मारे में होठ पे आ चुकी थी उसकी जान। थका मांदा यानी मौत के मुंह में दहाने में चला गया। ऐसे मौत के मुंह से वापस आने वाला अल्लाह अकबर अपनी सवारी को देखकर, पानी को देखकर, खाने को देखकर कितनी खुशी उसको होगी। आप जरा तसव्वुर करके देखो, वो इंसान जिसको डॉक्टरों ने कह दिया मोहलिक मर्ज है, दो चार दिन के मेहमान हो और अल्लाह ने इसको शिफा दे दी है, मौत के मुंह से वापस आ गया, बड़े एक्सीडेंट से वो बच गया, कितनी खुशी होगी। ये बंदे को उतनी खुशी हुई, अल्लाह की तारीफ में कहा, अल्लाह अल्लाह तेरा शुक्र है, तू मेरा बंदा है, मैं तेरा रब हूं। क्या बोल दिया, खुशी के मारे में उल्टा कर दिया, खुशी के मारे में उल्टा कर दिया। क्योंकि इंसान को खुशी में और गम पे अपने आप पे कंट्रोल नहीं होता, इतना खुश हुआ दिमाग ठिकाने पे नहीं है। कहा कि अल्लाह तेरा शुक्र है, तू मेरा बंदा, मैं तेरा रब हूं। और अल्लाह भी उसकी खुशी को देखकर गर्च उल्टा कर दिया। और दिल का ताल्लुक, नियत का ताल्लुक दिल से है, जबान से नहीं है। जबान से कह भी दिया, दिल में वो बात नहीं थी। याद रखो, अल्लाह भी मुस्कुरा दिया। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, जिस तरह से ये बंदा मरते मरते वापस आ गया, उसको जितनी खुशी हुई, लल्लाहु अशद्दु फरहा, लल्लाहु अशद्दु फरहा मिन तौबतिल अब्द, बंदे की तौबा से अल्लाह ताला उससे ज्यादा खुश होता है। अल्लाह अकबर, अल्लाह को खुश करो। मेरे मोहतरम दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों, माँ और बहनों, तौबा इस्तगफार कर लो। ये रमजान का महीना है और रमजान के महीने में हम तौबा इस्तगफार करके गुनाहों से ताइब हो जाए तो सबसे बड़े कामयाब इंसान है। तौबा इस्तगफार हर नबी का शेवा रहा, हर नबी ने तौबा इस्तगफार को लाजिम पकड़ा और हर बड़ी बड़ी मुसीबत, तकलीफ, परेशानी और गम के वक्त में तौबा इस्तगफार को लाजिम पकड़ा है, तौबा इस्तगफार को लाजिम पकड़ा है। आदम अलैहि सलाम दुनिया के पहले इंसान और हव्वा अलैहि सलाम पहली खातून, दोनों ने क्या किया, भूल हो गई, चूक हो गई, गलती हो गई, दोनों ने तौबा इस्तगफार किया। क्या कहा, काला रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। अल्लाह ताला ने उनके तौबा इस्तगफार को, उनके तौबा को कबूल किया है और उनकी मगफिरत फरमा दी। यहां जो लोग कहते हैं इनकी तौबा कबूल नहीं हो रही थी, अर्श वलिका देखे के नीचे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसीला लिए, दुआ कबूल हुई, तौबा कबूल हुई, ये गलत बात है, बेबुनियाद बात है, याद रखो, बेबुनियाद बात है। कुरान ने साफ कहा, فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم। सूरह बकरा में अल्लाह ने फरमाया, आदम अपने रब की तरफ से चंद कलिमात के जरिए से तौबा इस्तगफार किए, अल्लाह ने उनके तौबा इस्तगफार को कबूल फरमाया है। दुनिया के पहले रसूल नूह अलैहि सलाम देखिए, उनसे भी खता हो गई, अपने बाप ने औलाद की मोहब्बत में आकर अल्लाह से दुआ कर बैठे, याद रखिए अल्लाह ताला से फिर तौबा इस्तगफार किए, वइल्ला तगफिर ली व तरहमनी अकुन मिनल खासिरीन, ऐ अल्लाह तू अगर मुझे माफ ना करे, मैं नुकसान उठाने वालों में से हो जाऊंगा, अल्लाह तू मुझे माफ फरमा दे, सूरह हूद की आयत है। इसी तरह से अबुल अंबिया इमाम अहले तौहीद सैयदना इब्राहिम अलैहि सलाम भी कठिन से कठिन मौके पर अल्लाह ताला से तौबा इस्तगफार किए, रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम,
وتب علينا انك انت التواب الرحيم. توب استغفار کی اہل علم نے لکھا ہے اللہ اکبر, تاکہ دیکھو خلیل الرحمن اللہ کے خلیل, یبنی بیت الرحمن اللہ کے رحمان کے گھر بنا رہے ہیں, بعمر الرحمن اللہ کے حکم سے. اب بتاؤ اس کے قبول نہ ہونے میں کوئی شک ہو سکتا ہے؟ قبول ہونے میں کوئی شک ہو سکتا ہے؟ نہیں. اس کے باوجود اللہ سے توبہ استغفار کرتے ہوئے دعا کر رہے ہیں, اے اللہ تعالیٰ تو قبول فرما لے, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ہمیں بھی قبولیت کا ڈر ہونا چاہیے. سیدنا موسیٰ علیہ السلام وہ بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں, قال ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی, اللہ تو مجھے معاف کر. داؤد علیہ السلام کہتے ہیں, فاستغفر ربه وخر راکع واناب, انہوں نے توبہ استغفار کیا. سلیمان علیہ السلام کتنی بڑی حکومت, اللہ نے جنات کے ان کو بادشاہ بھی فرمایا, رب اغفر لی وہب لی ملکا, اے اللہ تعالیٰ تو مجھے معاف فرما. معلوم یہ ہوا کہ ہر موقع پر آخری نبی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی توبہ استغفار کو لازم فرمایا. سورہ محمد آیت نمبر 19 میں اللہ نے فرمایا, فعلم انہ لا الہ الا اللہ واستغفر لذنبک, اے نبی آپ لا الہ الا اللہ کا علم حاصل کرو. اللہ اکبر, کیا نبی کو لا الہ الا اللہ کا ترجمہ معلوم نہیں تھا؟ ہم نے سوچ لیا لا الہ الا اللہ کا ترجمہ آتا, ہم نے حق ادا کر دیا. لا الہ الا اللہ کا علم حاصل کرو, علم علم یاد رکھو, تفصیلی علم حاصل کرو. واستغفر لذنبک, نبی سے کہا جا رہا نبی آپ اپنے گناہوں کے استغفار کیا کرو. آپ جب مقاصد سے فارغ ہو گئے, دعوت و تبلیغ سے فارغ ہو کے مکہ فتح ہو گیا, ہر اہم کام کے آخر میں اللہ نے فرمایا استغفار کرو. فسبح بحمد ربک واستغفرہ, نماز میں سلام پھیرتے ہی کیا پڑھو, استغفر اللہ پڑھا کرو. حاجیوں سے کہا گیا حج سے تم فارغ ہو گئے, فذکر اللہ واستغفر اللہ, اللہ سے توب استغفار کرو. یہ نہ سوچو میں حاجی بن گیا, میں نمازی بن گیا, میں سب کچھ کر لیا, توب استغفار کرو. ہر عبادت کے بعد کہا گیا استغفار استغفار استغفار. حاضرین گرامی, جو استغفار نہیں کرتے وہ بڑے ظالم ہیں. توب استغفار نہ کرنے والے ظالم ہیں, ظالم ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا, وَمَن لَّمْ يَتُبْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, سورہ حجرات میں اللہ نے فرمایا جو توبہ نہیں کرتا ہے وہ ظالم ہے, ظالم ہے. توبہ استغفار کرنا واجب ہے, ایمان کی علامت ہے. توبہ استغفار نہ کرنے والے ظالم ہیں, اور اللہ تبارک تعالیٰ توبہ استغفار کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے. ان اللہ یحب التوابین, ہے نا, اللہ تعالیٰ خطا کر کے توبہ کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے. اور توبہ استغفار کرنے والوں کی اللہ نے تعریف فرمائی, اور والمستغفرین بالاسحار, سحری کے وقت میں اٹھ کے توبہ استغفار کرنے والوں کی اللہ نے تعریف فرمائی ہے. اللہ قریبی آسمان پہ اتر کے آتا ہے اور کہتا ہے کوئی استغفار کرنے والا, میں معاف کرنے کے لیے تیار ہوں. ہے کوئی روزی روٹی مانگنے والا, ہے کوئی بیماری سے شفا طلب کرنے والا, ہے کوئی اولاد مانگنے والا, سحری کے وقت میں اٹھو, سحری کے وقت میں برکت ہے. نبی نے فرمایا تسحروا فإن في السحور برکۃ, سحری کیا کرو, سحری میں برکت ہے, برکت والا وقت ہے, سعادت والا وقت ہے, مغفرت والا وقت ہے اور رحمت والا وقت ہے. اللہ اس وقت اللہ کا فیضان رحمت اس وقت جوش مارتی رہتی ہے. ہم تو مائل بکرم کوئی سائل ہی نہیں, ہم تو مائل بکرم کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائے کسی کوئی راہ رب منزل ہی نہیں. اللہ دینے کے لیے تیار رہتا ہے, اللہ آمادہ رہتا ہے. انسانوں اٹھو, کم سے کم رمضان میں تو ہم سحری میں تھوڑی دیر پہلے اٹھیں اور اللہ سے توبہ استغفار کریں, روئے گڑ گڑائے اپنے لیے, اپنے اہل خانہ کے لیے, بال بچوں کے لیے, بیماری کے لیے, روزی روٹی کے لیے اور ظالم حکمرانوں کے ظلم کے لیے, مہنگائی کے لیے. اٹھو میرے بھائیو, اٹھو سحری کے وقت میں اٹھ کے اللہ سے توبہ استغفار کرو, گڑ گڑاؤ, اللہ سے مانگ کے لو, اللہ دینے کے لیے تیار ہے. اللہ اکبر. مستغفرین والمستغفرین بالاسحار. حضرین گرامی, اللہ تبارک تعالی ہر رات یہ معاملہ کرتا ہے, اور توبہ استغفار کرنے والوں کے بڑے فوائد اللہ تعالی نے بیان فرمائے ہیں. توبہ استغفار کرنے والوں کے کیا کیا فوائد ہیں؟ گناہوں کو اللہ تعالی مٹا دیتا ہے اور گناہ کے برابر ثواب دیتا ہے. پھر سنیے, گناہ جتنے کیے سب معاف, جتنا گناہ اس گناہ کے برابر ثواب. اللہ اکبر, کیا بونس اللہ دیتا. دیکھو جتنا بڑا گنہگار ہے, اس رمضان میں تہیہ کر لو, ارادہ کر لو, اللہ کے یہاں پر کمی نہیں ہے. تم سوچو گے
याद रखो 99 आदमी का कातिल एहसास हो गया, एहसास दिल में होना चाहिए, अल्लाह ने उसको भी माफ कर दिया है। 99 आदमी को कत्ल किया है, अल्लाह ने उसको भी माफ किया, एहसास होना चाहिए। वही नाकामी मताए कारवा जाता रहा, वही नाकामी मताए कारवा जाता रहा, कारवा के दिल से एहसास जिया जाता रहा। हमें नुकसान का एहसास नहीं है, एहसास दिल में जगाओ, अल्लाह ताला तुम्हारे तौबा इस्तिगफार के लिए काफी हो जाएगा। एहसास हमें होना चाहिए, जब गुनाह करने के बाद एहसास हो अल्लाह ताला माफ कर देता है। अहले इल्म ने इस्तदलाल किया है, वो औरत, मेरी माँ और बहने भी कान खोल के सुनी, वो औरत जो जिना करने के बाद पेट में हमल ठहर गया, नबी के पास आई और इकरार कर ली कि अल्लाह के रसूल तहरनी या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल मुझे पाक कर दो, पाक कर दो। नबी ने फरमाया जाओ, चेहरा फेर लिए। अगर वो औरत वहां से चली गई होती नबी उसको बुला के सजा नहीं देते, क्यों? उसके दिल में जो एहसास जाग उठा, एहसास सबसे बड़ी बात होती है, उसी से अल्लाह माफ कर देता। कहा कि बच्चे की विलादत के बाद आओ, अगर वो औरत बच्चे की विलादत के बाद नहीं आती अल्लाह के रसूल ढूंढ के उसको संसार नहीं करते, क्योंकि एहसास हो चुका था। फिर आई, कहा के जाओ बच्चा जब खाने पीने के काबिल हो तब आना। अल्लाह अकबर, अल्लाह के रसूल मौका दे रहे हैं, क्योंकि इसको इतना एहसास हुआ ये तकवा है, ये परहेजगारी है, ये अल्लाह का डर और खौफ आ गया उसके अंदर। याद रखो, याद रखो, ये एहसास हमें होना चाहिए, ये तकवा और परहेजगारी आनी चाहिए। कोई देखे ना देखे, किसी को जवाब देना हो या ना हो, कोई पूछे ना पूछे, किसी को खुश करना हो या ना हो, अल्लाह देख रहा है, अल्लाह पूछेगा, अल्लाह को जवाब देना है, अल्लाह के लिए तुम काम करो, अल्लाह से डरा करो। अल्लाह अकबर, यूसुफ अलैहिस्सलाम को याद करो, कैसे तकवा, अल्लाह अकबर के साथ साथ दरवाजे बंद है। और इब्राहिम उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रात में गश्त कर रहे थे, घर से आवाज आ रही थी दूध में पानी मिला दो, हाँ दूध में पानी मिला दो, लेकिन बेटी ने क्या कहा, कोई देखे ना देखे, अल्लाह देख रहा है, ये तकवा है मेरे भाइयों। अल्लज़ीना युमिनूना बिलगैब, जो गैब पर ईमान रखता है, अल्लाह को बगैर देखे अल्लाह देख रहा है। इस तरह के तसव्वुर के साथ आदमी तौबा इस्तिगफार करें, अल्लाह गुनाहों को माफ करके गुनाह के बराबर अजर और सवाब देगा। अल्लाह ने सूरह फुरकान आयत नंबर 70 में फरमाया, इल्ला मन ताब, जो तौबा किया, इल्ला मन ताब व आमना व अमिला अमलन सालिहा فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما। और जो गुनेगार कितना बड़ा गुनेगार क्यों ना हो, अगर वो तौबा करता है, ईमान के साथ तौबा करता है, नेक अमल करता है, अल्लाह उसके गुनाहों को माफ करके, يبدل الله سيئاتهم حسنات, उसके गुनाहों के बराबर अल्लाह नेकियां अता फरमाता है। अल्लाह अकबर। हां याद रखो मेरे भाइयों, अल्लाह तौबा इस्तिगफार कितना फायदा देता है कि तौबा इस्तिगफार से सारे गुनाह माफ, शिर्क भी माफ। हाँ शर्त यह है कि हमारी और आपकी तौबा तौबा नसूह। तौबा नसूह किसको कहा जाता है? खालिस तौबा। उसके लिए तीन चार शर्तें हैं, याद रखो। तौबा नसूह, सबसे पहली बात, दिल में एहसास हो, नदामत हो, शर्मिंदगी हो, मैंने ये गुनाह किया। और जब कभी उस गुनाह का जिक्र आए, याद आए, दिल में खुशी नहीं, नफरत होना, अपने आप को कोसना, हाँ मुझे ये नहीं करना चाहिए था, कभी उसका जिक्र नहीं होना चाहिए। जिक्र हो और मजा ले लेकर सुनाए, ऐसा किया वैसा किया ऐसा हुआ, तो आपके तौबा तौबा नसूह नहीं हुई, याद रखें। और दूसरी बात, दोबारा उस गुनाह की तरफ लौट के ना आए, दोबारा वो गुनाह ना करें, दिल में अज़्म मुसम्मम हो। तीसरी शर्त, दिल में अज़्म मुसम्मम, दोबारा गुनाह ना करें। और चौथी शर्त यह है, अगर वो बंदों से ताल्लुक रखने वाला गुनाह है, किसी बंदे का हक अगर दबाया गया, बंदे की हक तलफी हुई है, बंदे पर जुल्म हुआ, और जुल्म तीन चीजों में होता है, इंसान की जिस्मो जान पर भी होता है, इंसान के माल पर भी होता है, इंसान की इज्जत और आबरू पर भी होता है। अगर ये तीनों तरह का जुल्म किसी बंदे पर हुआ है, जब तक वो बंदा माफ ना करें, हमारी और आपकी तौबा अल्लाह के बारगाह में कबूल नहीं होगी। याद रखिए, शहीद जल्ला के यहां पर सबसे ऊंचा मुकाम रखता है, शहीद पर भी किसी का कर्जा
है, किसी का कर्जा है, अल्लाह उसको माफ नहीं करता है, याद रखो। और जो पैसा लेके हड़प लिया है अल्लाह ताला उनको कैसे माफ करें, याद रखो। जो किसी की इज्जत और नामोस पर उसकी आंच आंच में उसकी आंच डालता है और इज्जत और नामोस की होली खेलता है, याद रखो अल्लाह ताला ऐसे लोगों को माफ नहीं करता है जब तक उस बंदे से तुम माफी तलाफी ना कर लिया करो। इसीलिए दुनिया में वक्त है, मौत से पहले माफी तलाफी करके चले जाना चाहिए। हज़रत निगरानी, तौबा नसूह अगर इस तरह से हो, इस तौबे के बहुत सारे फवाइद हैं और इतने फवाइद हम गिन के खत्म भी नहीं कर सकते हैं कि अल्लाह तबरक तआला ने कहा कि देखो दुनिया में तकलीफ है, परेशानी है, अगर तुम तौबा इस्तिगफार करते रहोगे। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि हमें अल्लाह दुनिया में अजाब देगा। दो चीजें हमारे अजाब के लिए अमान है, एक नबी का वजूद, नबी जब तक मौजूद थे अल्लाह आम अजाब हमें नहीं देगा, नबी चले गए अब, और एक चीज बाकी है, वो क्या है? इस्तिगफार। अल्लाह अकबर। सूरह अनफाल आयत नंबर 33 अल्लाह ताला ने फरमाया, वमा कान अल्लाह लियुअद्दिबहुम वअंत फीहिम, अल्लाह तबरक ताला इन लोगों को अजाब नहीं देगा जब तक आए नबी आप इनके दरमियान में है, वमा कान अल्लाह मुअद्दिबहुम वहुम यस्तगफिरून, और अल्लाह ताला इनको उस वक्त तक अजाब नहीं देगा जब तक ये तौबा इस्तिगफार करते रहे। अल्लाह अकबर। तौबा इस्तिगफार करते रहो अल्लाह तबरक ताला तुम्हें अजाब नहीं देगा। एक प्यारी हदीस सुन ले, शेख बिन बाज रहमहुल्लाह ने इस रिवायत को हसन दर्जे के करार दिया है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन लज़िमल इस्तिगफार, जो इस्तिगफार को लाजिम पकड़ता है हर घड़ी हर वक्त, इस्तिगफार को लाजिम पकड़ता है, मन लज़िमल इस्तिगफार जअलल्लाहु लहु मिन कुल्लि हम्मिन फराजा, अल्लाह ताला उसके हर गम तकलीफ परेशानी से रास्ता निकालता है, व मिन कुल्लि दीक़िन मखराजा, हर तंगी परेशानी से अल्लाह उसको रास्ता देता है, व रज़क़हु मिन हैथु ला यहतसिब, और अल्लाह ताला उसको ऐसे रोजी रोटी देता है वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता, अल्लाह उसको गैब से रोजी रोटी देता है, हर तरह के खैर वाला काम है। इस्तिगफार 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 किया करो। इसीलिए हसन बसरी रहमतुल्लाह के पास एक आदमी आया, सवाल किया, मुझे औलाद नहीं है, कहा कि इस्तिगफार करो। और एक आदमी आया, कहा कि तिजारत तो कारोबार में नुकसान है, कहा इस्तिगफार करो। और एक आदमी आया, कहा कि बारिश नहीं है, खेत खलियान सूख चुके, कहा कि इस्तिगफार करो। और एक आदमी आया कि परेशानी है, बीमारी है, कहा कि इस्तिगफार। जो भी आता गया सबको कहा कि इस्तिगफार इस्तिगफार इस्तिगफार। उनके शागिर्दों ने पूछा कि हजरत क्या मामला है कि आपने हर एक को इस्तिगफार कहा? तो उन्होंने कहा तुमने ये आयत नहीं पढ़ी है, अल्लाह ताला ने क्या फरमाया सूरह नूह में, फकुलतु इस्तगफिरु रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा يرسل السماء عليكم مدرارا, लोगों इस्तगफार करो, तब इस्तगफार करो बारगाह इलाही में, अल्लाह तुम्हें माफ फरमाएगा, आसमान से मूसलाधार बारिश बरसाएगा, वयुमदिदकुम बिअमवाल वबनीन, माल के जरिए औलाद के जरिए तुम्हारी मदद फरमाएगा, वयजअल लकुम जन्नात वयजअल लकुम अनहारा, बागात को उगा देगा और नहरों को जारी फरमा देगा। हर तरह के खैर और बरकत वाला अमल है तौबा इस्तिगफार, और उसी में कामयाबी है। तूबू इलल्लाह जमीअन अय्युहल मोमिनून लअल्लकुम तुफ्लिहून, तुम अगर तौबा इस्तिगफार करोगे कामयाब कामयाब हो जाओगे। तौबा इस्तिगफार करते रहो अल्लाह तुम्हें हर तरह की ताकत और कुव्वत अता फरमाएगा। ताकत और कुव्वत चाहिए, अल्लाह अकबर। क्या प्यारी आयत है सूरह हूद आयत नंबर 52 अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लाह ताला ने قال الله تعالى عن هود هود عليه السلام के ताल्लुक से फरमाया, उन्होंने अपनी कौम से कहा, या कौम इस्तगफिरु रब्बकुम थुम्म तूबू इलैह, आए मेरी कौम के लोगों तौबा इस्तगफार किया करो, इरसिलिस समा अलैकुम मिद्रारा, आसमान से मूसलाधार बारिश बरसाएगा, व यजिदकुम कुव्वतन इला कुव्वतिकुम, तुम्हारी ताकत और कुव्वत में इजाफा करेगा। ताकत और कुव्वत, हर तरह की ताकत और कुव्वत चाहते हो, चाहे वो सियासत क़यादत माली और हर तरह की ताकत तुम चाहते हो, यजिदकुम कुव्वतन इला कुव्वतिकुम, वला ततवल्लौ मुजरिमीन, और तौबा इस्तगफार छोड़ के तुम मुजरिम ना बनो मुजरिम ना बनो। अल्लाह अकबर। ये तौबा इस्तगफार, हाजरीन आखिर में दो चार मिनट, ये अल्लाह की मगफरत हासिल करने के असबाब क्या क्या हैं? तौबा इस्तिगफार की अहमियत और फवायद मालूम किए, वो कौन से आमाल हैं जिनके जरिए से हम तौबा इस्तिगफार अल्लाह की मगफरत के हकदार हो सकते हैं? सबसे पहली बात, ईमान, अकीदा तौहीद और इत्तिबा सुन्नत
इसके जरिए से हम अल्लाह की मगफिरत के हकदार हो सकते हैं। सूरह माईदा आयत नंबर 9 में अल्लाह ने फरमाया, वादल्लाहु अल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात, ईमान वाले नेक अमल करने वाले जो नबी के तरीके पर करते हैं, ऐसे लोगों के लिए क्या है, लहुम मगफिरतुन व अजरुन अज़ीम, ऐसे लोगों के लिए मगफिरत है। फिर मगफिरत के लिए नमाज की पाबंदी, नमाज की पाबंदी। आज देखो मस्जिद खचाखच भरी हुई है, कैनोपी जुमा कल इसमें तरावी में कैनोपी भी फुल। हमने सोचा कि कैनोपी बनाने के बाद शायद कुछ खाली जगह होगी, नहीं, कैनोपी सारे के सारे फुल। खवातीन सब के सब, यहाँ तक के दो क्लास रूम नीचे, यहाँ तक के मर्दों के बेसमेंट, खवातीन के बेसमेंट ऊपर, यहाँ तक के उधर सामने के टेरेस। सिर्फ कैनोपी नहीं, कैनोपी के अलावा यहाँ जो इधर के टेरेस हैं मीनारे के पास, जो वो टेरेस, सब जगह पर खचाखच फुल। क्या बड़ी बात होती कि फजर में भी होती, क्या बड़ी बात होती कि पांच वक्त नमाजों में भी होते। याद रखो, जिस दिन फजर में ये समा हो, जिस दिन मुसलमान सारे के सारे नमाज के पाबंद हो, याद रखो सारी ताकत और कुव्वत तुम्हारी उस दिन, सारी ताकत और कुव्वत उस दिन तुम्हारी। हय्याल फलाह, कामयाबी उस दिन तुम्हारी, उस दिन तुम्हें अल्लाह ताला रहम फरमाएगा, तुम्हें माफ फरमाएगा। नमाज की पाबंदी करो। अल्लाह ने सूरह अनफाल के आयत नंबर 4 में फरमाया, इन्नमल मुमिनून, मोमिन हकीकी कौन है, फरमाया الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون, और जो कुछ अल्लाह ने दिया अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, اولئك هم المؤمنون حقا, यही हकीकी माने में मोमिन है, لهم درجات عند ربهم, उनके परवरदिगार के बाद बड़े दर्जात हैं, वह मगफिरा और मगफिरत है, वह रिस्क करीम और बेहतरीन रोजी रोटी है। ईमान, अकीदा तौहीद, इत्तबाए सुन्नत, नमाज की पाबंदी और जितना कुछ अल्लाह ने दिया है अल्लाह के रास्ते में खर्च करो। दौलत दिया दौलत, इल्म दिया इल्म, ओहदा दिया ओहदा, वक्त दिया वक्त, फुर्सत दिया फुर्सत, अल्लाह ने आपको कोई रिकमेंड करने का मौका दिया मौका, अल्लाह के रास्ते में खर्च करो। अल्लाह ने नहीं कहा कि माल करो, जो भी दिया अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, अल्लाह तुम्हें और अता फरमाएगा, और अता फरमाएगा। हाजरीन, ऐसे लोग जिनके पास तक्वा और परहेजगारी हो, अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तत्तकुल्लाहा यज्अल लकुम फुरकाना वयकफ्फिर अन्कुम सय्यातिकुम वयग़फिर लकुम वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम। ऐ ईमान वालो, अगर तुम तक्वा और परहेजगारी की जिंदगी अख्तियार करोगे, अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को माफ फरमाएगा, तुम्हें फुरकान अता फरमाएगा, और अल्लाह ताला तुम्हें बेहतरीन रोजी रोटी से मालामाल फरमाएगा। तक्वा, याद रखो, ये तक्वा रमजान के रोजे का मकसद भी है, लअल्लकुम तत्तकून, तक्वे के ताल्लुक से आगे मालूम करेंगे। मुत्तकी लोगों के औसाफ क्या है, एक बात कहकर बात खत्म करते हैं। मुत्तकी लोगों के औसाफ में फरमाया कि देखो, सारिउ इला मगफिरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नत, तुम मगफिरत की तरफ आगे बढ़ो, जन्नत की तरफ आगे बढ़ो, लपको। वो जन्नत जिसको अल्लाह ने मुत्तकी लोगों के लिए तैयार फरमाया, वो इद्दत लिल मुत्तकीन, मुत्तकी कौन है, अल्लज़ीना युन्फिकूना फिस्सराई वद्दर्रा, जो खुशहाली में तंगहाली में हर हालत में अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं। وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً, और जब उनसे गुनाह सरजद हो जाए या जज्बात में मग़लूब होकर कुछ कर बैठे, हुकूकुल लाह हुकूकुल इबाद के ताल्लुक से फौरन बारगाह इलाही में ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ, ये तक्वे की अलामत है, फौरन आकर माफी के एक बोल, सॉरी के एक बोल से, माफ करो एक बोल से, याद रखिए बड़े बड़े मसले हल हो जाते हैं, और एक जिद और अना और हठधर्मी से बड़े बड़े मसाइल खड़े होते हैं। ये रमजान का महीना है, मैं आपको सारी माँ और बहनों के पैगाम देता हूँ, सबसे पहले भरी महफिल में मैं मेंबर रसूल पे आप सबसे माफी मांगता हूँ, अगर मेरे साथ और बात और किसी अदा और हरकत से आप में से किसी को तकलीफ हुई है, अल्लाह के वास्ते मुझे माफ करना है। याद रखना मेरे भाइयों, और ये रमजान के महीने में आपसे मैं ये गुजारिश करूंगा, माफी तलाफी कर लिया करें, माफी तलाफी कर लिया करें। जो कुछ किसी को इंतकाम लेना है, बंदा हाजिर है, यहां पर दुनिया में इंतकाम ले ले, आखिरत में ताकत नहीं है, आखिरत में ताकत नहीं है। आपसे भी गुजारिश है कि आप भी आपस में माफी तलाफी कर लो। हम लैलतुल कदर में अल्लाह से बोलते, अल्लाह इन्नका अफुव्वुन, तू माफ करने वाला,
माफी को पसंद करता, तू मुझे माफ कर। अल्लाह अगर तुझे पूछे क्या तू माफी को पसंद करता, क्या तू माफ करता, अल्लाह के वास्ते माफ करो, माफ करो, माफी तलाफी करके अल्लाह के बारगाह में सुर्ख हो। यहाँ कब तक, यहाँ की जवानी, यहाँ की दौलत, यहाँ का ओहदा, यहाँ का मनसब, यहाँ के हुस्न जमाल, यहाँ के कमाल, यहाँ के सब कुछ आरजी है मेरे भाइयों। एक दिन हमें जाना है अल्लाह के बारगाह में, अल्लाह राजी हो जाए उसके लिए यहाँ पर। अगर आप छोटी भी हो, नबी ने फरमाया हक पर आप हैं, फिर भी आगे बढ़े, अल्लाह आपके मकाम और मर्तबे को ऊंचा फरमाएगा। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबारक तआला हमें और आपको इन कई सुनी बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह इलाहा आलमीन रब्बल आलमीन, रमजान मुबारक की पहली घड़ी में, पहले दिन और पहले जुमा में बारगाही इलाही में अल्लाह तेरे पास हम हाजिर हैं। बूढ़े हैं, बच्चे हैं, औरतें हैं, मर्द हैं, छोटे हैं, बड़े हैं, अमीर हैं, गरीब हैं, सब अल्लाह ताला तेरे बारगाह में हम एक हैं। अल्लाह हमें तो नेक बना, एक बना। अल्लाह तो हमारे गुनाहों को माफ फरमा। अल्लाह हम गुनहगार हैं, पापी तापी हैं। अल्लाह हम शैतान के जज्बात में आ जाते हैं, हम इंसान हैं, हमसे गलती होगी। अल्लाह तो गफूर रहीम है, अल्लाह तो रहमान रहीम है। अल्लाह तो हमें माफ फरमा, अल्लाह तो हमें माफ फरमा। अल्लाह इस रमजान से पहले, पहले ही रोज, पहले ही जुमा में अल्लाह बारगाह इलाही में तौब इस्तगफार करते हैं। नस्तगफिरुक व नतूब इलैक मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूब इलैक। अल्लाह हमारे सारे गुनाहों को माफ फरमा, तेरी बारगाह इलाही में तौब इस्तगफार करते। अल्लाह सारे मुसलमानों की जान माल, इज्जत आबरू दीन और ईमान, अहले आयाल की हिफाजत फरमा। अल्लाह मुसलमान जो जहां जैसे परेशान हाल है, सबकी परेशानियों से नजात दे। बीमारों को शिफाए कुल्ली अता फरमा। हमारे रिश्तेदार और अकारिब जो अल्लाह ताला वफात पा चुके हैं, अल्लाह तूने उनको प्यारा कर लिया है, अल्लाह तू उनकी मगफिरत फरमा, बाल बाल मगफिरत फरमा के जन्नतुल फिरदौस में जगह इनायत फरमा। अल्लाह उनके पसमानदागान को सबर दे, अजर दे, नेमुल बदल अता फरमा दे। अल्लाह कितने हमारे रिश्तेदार और अकारिब गुज़िश्ता रमजान में हमारे साथ थे, आज जो हमारे साथ नहीं, अल्लाह हमारे उन रिश्तेदारों को माफ फरमा, अल्लाह उनको जन्नत नसीब फरमा, और अल्लाह उनके पसमानदागान को सबर दे, अजर दे। अल्लाह ताला अल्लाह तेरा शुक्र है तूने हमें रमजान नसीब फरमाया, अल्लाह इसका हक अदा करने की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह मुसलमान कितने लोग मजलूम हैं, बेघर हैं, परेशानी में हैं, अल्लाह उनकी परेशानी से उनको नजात अता फरमा दे। अल्लाह तू ये सब के दिलों की हालतों को जानता है, या मौजूद हर एक के दिलों की जायज मुरादों को, तमन्नाओं को पूरा फरमा दे। अल्लाह जो कुछ मांगने से रह गया अपनी शान से नवाज दे। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखना, ईमान अमान के साथ रखना, खातिमा बिल खैर फरमाना, जन्नतुल फिरदौस के आला इल्लीगिन में नबी की शफाअत और रफाकत नसीब फरमा के हमें जगह इनायत फरमाना, उस जैसे अमाल की तौफीक अता फरमाना। आमीन। वा आखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।